एंड प्लीज़ पिक अप द फ़ोन। एंड कोई आपको दिल से याद कर रहा है, प्लीज़ अपना फ़ोन उठाएं। एंड समवन इज़ कॉलिंग यू। एंड जी कोई आपको दिल से याद कर रहा है। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम है अदील और मैं लेकर रहा हूँ एन नाम की रिंगटोन। एन आपको रिंगटोन कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अगर आप किसी भी नाम की रिंगटोन बनाना चाहते हैं जैसे कि एन नाम की रिंगटोन थी तो मेरे चैनल F9 रिंगटोन को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।